نحمد و نصلی و نصلی و علی رسول کریم اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور صدق الله مولانا العظيم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبر الله عامرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما حضرت پیر سید محمد شبیر نشا صاحب سجادہ نشین دربار عالیہ چودہ شریف اور ہمارے مہمان خصوصی مفتی محمد اسلم صاحب اور میرے بزرگوں بھائیوں اور عزیز بچوں, آج کی یہ محفل اس سے بہت سے ثقلین رضی اللہ تعالیٰ عنہ منایا جا رہا ہے اور میں یہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت غوث سمدانی محبوب سبحانی سید عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ اللہ کے مقبول ہیں جنہوں نے سلاسل اربع جو مشہور سلاسل ہیں ان کو آپ نے فیض یاب کیا, ان کو فیض عطا فرمایا. اور شیخ عارف بلّہ عبداللہ بلخی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب, اس کا حوالہ دیتا ہوں, کتاب ہے خوارق الحباب فی معرفت الاقطاب, اس کتاب کا حوالہ دیتا ہوں. انہوں نے لکھا کہ حضرت خواجہ بہاء الدین نقشبندی بخاری رحمت اللہ علیہ جو ہمارے سلسلے کے بانی ہیں ان کے بارے میں لکھا ہے کہ انا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وقفا یوما مع جماعۃ علی سطحین, کہ حضرت غوث سمدانی مولوی سبحانی سید عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغداد شریف میں ایک پوری جماعت کے ساتھ آپ تشریف فرماتے وتوجہ الی بخارا, بخارا کی طرف توجہ فرمائی, بشمع راحت الکرام اور آپ نے خوشبوئیں سونگنے شروع کر دی. بخارا کی طرف منہ کر کے جو روس میں ہے بخارا اس کی طرف منہ کر کے خوشبوئیں سونگنے شروع کر دی اور وقال باد و وفاتی بے مرور بیعت سباستین و خمسین آما, اور پھر ارشاد فرمایا کہ 157 یعنی 157 سال کے بعد ایک مرد کامل دنیا میں تشریف لائیں گے. فرمایا یولا دو رجل محمد المشرب المسمى, وہ ایک مرد کامل ہوں گے اور محمدی مشرب ہوگا ان کا. مشرب ایک مشرب ہوتا ہے, مشرب عیسوی ایک حسنی مختلف مشرب ہے, وہ مشرب محمدی ہوگا اور بہا بہا الدین محمد نقشبند, اور ان کا اسم گرامی بھی بتایا, فرمایا ان کا نام خواجہ بہاء الدین نقشبند ہوگا. وہ یفوز بنعمت خاصتی, اور ان کے فیض سے بہت سارے سینکڑوں ہزاروں لاکھوں تعداد کے فیض یاب ہوں گے. یہ حضرت غوث اعظم رضی اللہ عنہ نے پیشگوئی بھی فرمائی اور خوشبو بھی سونگی. اسی لیے جب حضرت خواجہ بہاء الدین نقشبندی بخاری رحمت اللہ علیہ کو یہ فیض پہنچا تو آپ نے حضرت غوث پاک کے بارگاہ میں دو اشعار جو لکھے ہیں, یہ اشعار آج بھی بغداد شریف میں حضرت غوث سمدانی محبوب سبحانی سید عبد القادر جیلانی رضی اللہ کے روزہ مبارک پر یہ آج بھی لکھے ہوئے ہیں. یہ نقشبندیوں کو یہ سعادت حاصل ہے. اور وہ کیا لکھے
बादशाह हर जो आलम शाह अब्दुल कादिर बादशाह हर जो आलम शाह अब्दुल कादिर सरवर औलाद आदम शाह अब्दुल कादिर और आफताब महताब अर्श कुर्सी कलम नूर कलब नूर आजम शाह अब्दुल कादिर ये फारसी के शायर हैं। फरमाते हैं कि शाह अब्दुल कादिर जो है वो दोनों दोनों जहानों के और या अल्लाह के सरदार हैं, इमाम औलिया हैं और सरवर औलाद आदम शाह अब्दुल कादिर हजरत आदम अस्सलाम की औलाद में अल्लाह ने उनको इमाम औलिया बनाया है और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूरे नजर हैं वो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके नूर से आसमान सूरज बना ये चांद पैदा हुआ अर्श बना कुर्सी बनी कलम बना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर से हजरत मौसे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुभानी भी है। और फिर इसके बाद में ये साबित ये करना चाहता हूँ कि क्या खुशबुएं सूंघने का को तनीफ करें अमीर उनके उसका सबूत है कि नहीं, इसकी कोई सनद है कि नहीं। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बाद वाक्य लिखा है सूरह यूसुफ में कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के नान में थे और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र में है और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने मिस्र की तरफ मुंह करके खुशबुएं सूंघनी शुरू कर दी। अल्लाह तआला शाह फरमाता है वलम्मा फसतल फसलत लीरो काला अबू इन्नी लाइदरी ला यूसुफ लौला अन तुखन्नदू फरमाया जब काफिला मिस्र से चला और हजरत यूसुफ नाम ने अपनी कमीज अता फरमाई फरमाया इजा बिल कमीसी हाजा फालकू अला वजह अबियाति बसीरा फरमाया ये सब जमा कसीरा है सारे मेरे कमीज ले जाओ और बेकमीजी ये बासबब के लिए है मेरी कमीज के सबब से जब वो आंखों पर लगाएंगे बरसों के गम भी दूर हो जाएंगे और आंखों में बिनाई भी आ जाएगी। सुभान अल्लाह लेकिन वो कमीज कहाँ से चली थी मिस्र से और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के नान कहाँ है के नान शाम में है लफरमतबलम्मा फसलत लीलो काला अबूहुम इन्नी लाइकली ला यूसुफ लौला अन तुफन्नदू फरमाया मेरे बेटो मुझे यूसुफ की कमीज की खुशबू मिस्र से आ रही है अगर तुम मुझे नादान ख्याल न करो बेहोश में बात कर रहा हूँ माना क्या है मैं होशो आवाज से खुशबुएं सुन रहा हूँ और दूसरी में दलील दे रहा हूँ आरफे बुंदी रहमतुल्लाह तआला ने बड़ा प्यारा इस पर शेर लिखा है फरमाया बुए पे राहान यूसुफ राह दी आखिर उनके कलाम में सुरे कोई कोई पढ़ता है पुराने पुराने हमारे उलमा पढ़ते रहे बुए बुए पे राहान यूसुफ राह दी और आके हाफिज बूद याकूब बशकशी फरमाते हैं कि यूसुफ नाम की कमीज की खुशबू के नाल में बैठ के याकूब अलैहिस्सलाम ने सूंघी और एक और खुशबू का जिक्र करता हूँ जो हदीस पाक में जिक्र है सहाबा किराम फरमाते हैं हमने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा मदीना तैयबा है मस्जिद नबवी है और हुजूर नबी करीम साहब यमन की तरफ मुंह करके खुशबू सूंघ रहे हैं इसको भी आरफ रूमी ने लिखा है फरमाते गुफ्त हुए बुआ लजत आमन यमन और हम चुना के मुस्तफा रा अल यमन फरमाया हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यमन से खुशबू सूंघ रहे सहाबा ने पूछा या रसूलल्लाह ये खुशबूएं किस किन की सूंघ रहे हो या रसूलल्लाह किन की खुशबू सूंघ रहे हैं फरमाया आज वैस ओ अल करम बुए अजब और मर नबी का मस्त कर दो पुर तरब
आज के रसूल अल्लाह तआला वैसे करनी जो खैर काबीन है मैं उनकी खुशबुए सूंघा। एक मैंने हदीस पाक पढ़ी है और अल्लाह दलिया साहब रहमतुल्लाह अलैह भी कितना हसीन अंदाज आपका भी आ फरमाते दर्द मंदांदे सुखन मोहम्मद देन गवाई लालू जिस पले फुल बदे होवन ते आवे बास लेकिन ये असल में ये सूखने का जुड़ने का तरीका है ये और ये अल्लाह से हमने सुना और ये फिर मुंबई में मुंबई फैस ये मकतूबात हजरत इमाम रबानी मुदसर मकतूब नंबर 123 का हवाला पेश करता हूँ। मकतूबात हजरत इमाम रबानी मुजद्दद अल-फसानी सरहंदी रहमतुल्लाह अलैह का मकतूब है 123। फरमाते हैं हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली मुर्तजा को फैज अता फरमाया और कैस नावला पानीपति मुजद्दद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं और भी फरमाते हैं हजरत अली मुर्तजा मुंबई विलायत है इमाम और या है जिस वली की विलायत में नूर सबत करे वो वली होता है। और ये भी लिखा है इससे पहले भी जो उम्मतों में औलिया अल्लाह होते थे उसको अल्तनी मुर्तजा भी विलायत अता फरमाते थे। फरमाते हैं कि हजरत अली मुर्तजा जो फैज पहुंचा फिर खातून जन्नत की नस्बत से हजरत इमाम हसन को पहुंचा इमाम हुसैन को पहुंचा फिर ये फैज अइमा इसना अशरा ये अल्फाज है 12 इमाम लेकिन 12 इमाम ये विलायत के इमाम है। फरमाया ये फैज फिर शेख अब्दुल कादर जिलानी गौसे आजम रज़ियल्लाहु अन्हु को पहुंचा और जब हजरत गौसे आजम को ये फैज पहुंचा तो आप क्या इरशाद फरमाते हैं आप फरमाते हैं अफला शमसुल अव्वलीन व शमसुना अबदन अला फकल औलादा तमरू। गौसे फरमाते हैं ये विलायत ऐसी हासिल हुई है पहले के जो सूरज है विलायत के सूरज वो गुरूब हो गए लेकिन हमारा सूरज ऐसा बुलंदी पर है ये कयामत का रूप नहीं होता। आला अपना इसका जीनत मकी है आला फरमाते सूरज अगलू के चमकते थे चमककर डूबे सूरज अगलू के चमकते थे चमककर डूबे और उसके नूर पे मेरे हमेशा तेरा। और फरमाते हैं अगर अपने बारे में खुद इरशाद फरमाते हैं मुजद्दद अल-फसानी तक ये शेख पहुंचा और वो शेख अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के नायब हैं और फरमाया नूर कमरे मुस्तफाद मिन नूर शम्स सूरज की अपनी रोशनी होती है और चांद सूरज से रोशनी देता है माना ये है कि विलायत के सूरज हजरत गौसे आजम है लेकिन विलायत का कमर फरमाया मुजद्दद अल-फसानी। और मैं आखिर बात अर्ज करता हूँ ख्वाजा मुहिद्दीन चिश्ती ख्वाजा गरीब नवाज जिन्होंने 90 लाख गैर मुस्लिमों को मुसलमान किया आप तकरीबन 57 या 57 दिन ये बगदाद की हजरत गौसे आजम की बारगाह में रहे इनकी जाहिर मुलाकात हुई या जाहिर मुलाकात हुई लिखा वस्तफाजा मिन हजरत अनवाल फैज वजमियत अल-बातिन वल-कमाल फिर आपने उनको फैज अता फरमाया और फरमाने के बाद फैज फरमाया फरमाया फकाल लहुल गौस गौसे आपने क्या फरमाया वो आते ही तो कुल उताते ही तो कल हिंद मैंने आपको हिंद अता फरमाया आप हिंदुस्तान में अजमेर शरीफ तक तशरीफ ले जाएं और वहाँ लोगों को फैजान अता फरमाएं। जब यहाँ पहुँचे तो हजरत गौस पाक की बारगाह में क्या करते हैं या गौसे मुअज्जम नूरे हुदा मुख्तार नबी मुख्तार खुदा गौसे आजम ख्वाजा मुनीर चिश्ती ख्वाजा गरीब नवाज कहते हैं नूरे गौसे मुअज्जम या गौसे मुअज्जम नूरे हुदा मुख्तार नबी मुख्तार खुदा और सुल्तान दो आलम कुतुब औला ऐवान जलालत अर्जो समा फरमाते मुईन के गदाम में नाम है तुशद अरे यूजा के ला के नाम है तुशद शुद खाजा जी के गुलाम है तुशद
शेख शाह उद्दर सरवर्दी रदी अल्लाह ने फरमाते हैं कि मैं अपने चचा हजरत अबू नजीब अब्दुल कादिर सरवर्दी के सामने हजरत गौसे आज़म की बारगाह में गया और मेरे चचा ने कहा या मुलाकात हुई, मेरे चचा ने कहा ये मेरा भतीजा है शहाबुद्दीन से उमर सरवर्दी है, लेकिन इल्मे के नाम पर से बड़ी दस्तरस हासिल है। जब ये अल्फाज कहे तो गौसे आज़म ने तवज्जो फरमाई, तवज्जो फरमा के तमाम फरमाया आप फरमाते हैं मेरा मेरे सीने तमाम इल्म सलब हो गया, मुझे कुछ भी याद न था। जब हजरत गौसे आज़म ने फरमाया इल्मे कलाम पर जरा बात करना चाहता हूँ, अर्ज की कि मुझे इल्मे कलाम तो याद ही नहीं, इसलिए अब लिखा है कि वली के वली कामिल के पास जाओ तो अपने दिल को जरा संभाल के रखो, अपने दिल के दिल में नियत इरादा अच्छा करो कि वली कामिल के पास जा रहा हूँ, कहीं ऐसा ना हो तुम्हारे उलूम से सल हो जाए और तुम्हें होशो आवाज भी न रहे। जब उनको होशो आवाज हो रही परेशान हो गए तो हजरत गौस पाक इज्जत रहना अपना दस्त शफा आपके सीने पर फेरा, फरमाया फी सदरी अल इल्म लदुनी फिल वक्त अल आजिल, फरमाया इसी वक्त मैं इल्म लदुनी भी आपको अता फरमाऊं, इल्म ज़ाहिरी भी लौटाया और इल्म बातिनी भी अता फरमाया। और ये इरशाद फरमाए, ये इरशाद फरमाया कि आप बगदाद इराक के इलाके में लोगों को फैल पहुंचाए। आला हज़रत फरमाते हैं राज किस शहर में करते देते खुदाम, राज किस शहर में करते नहीं तेरे खुदाम, और बाज किस नहर से लेता नहीं दरिया तेरा, और मजराए चिश्त बुखारा वाला को अजमेर, और कौन सी किश्त पर बरसा नहीं जाता तेरा। बहरहाल हजरत गौस रज़ी अल्लाह तआला ऐसे गौसे आज़म हैं जितनी ओर से गौसे आज़म हमने इन्होंने सारे सिलसिले अदा को और बाकी सिलसिलों को फैलान अता फरमाया। अल्लाह ताला मुझे और आपको अमल करने की तौफीक अता फरमाए, हमारे दुआ सखानों के फैज़ हमें फैज़ अता फरमाए।